हे गाइस, तो आपकी भी जो एंटॉर्क है आफ्टर वॉश जल्दी से स्टार्ट नहीं होती है। ऑटो चॉक का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है। ऑटो चॉक जो होता है, जैसे कि गियर वाली मोटरसाइकिल्स में चॉक दिया होता है, जिससे कि आप ऑन करके जो है स्टार्टर मार सकते हो या फिर किक मार सकते हो। लेकिन ये इसमें ऐसा है कि इसमें चॉक जो है मैन्युअली नहीं दिया हुआ है, ना ही यहाँ पे किक का कोई फंक्शन यहाँ पे दिया हुआ है। तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ इतना करना है, ज़्यादा आपको स्टार्टर नहीं मारना है। अगर पहले में स्टार्ट होती है तो ओके, नहीं होती है तो आपको जो है बंद करके साइड स्टैंड पे लगा दो। जो बैटरी का जो पैनल्स होता है नेगेटिव पॉजिटिव, उसके ऊपर जो है मॉइस्चर जम जाता है, जिससे कि जो है करंट फ्लो नहीं हो पाता है इग्निशन पे, ठीक है, तो स्टार्ट नहीं हो पाती। तो आपको क्या करना है, साइड स्टैंड पे लगा के आराम से पॉलिश कर लो, साफ़ कर लो गाड़ी को। फिर बाद में आप 10-15 मिनट के बाद चालू करो, फटाक से आपकी जो है गाड़ी एक ही इसमें या फिर दूसरे इसमें जो है स्टार्ट हो जाएगी। क्योंकि अगर आप ज़्यादा सेल्फ मारोगे तो बैटरी डेड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये बेटर ऑप्शन है। और